गलूर शहर में उत्सव मेला बड़े पैमाने पर यहाँ पर चालू हो चुका है जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर देगलूर शहर में हर साल की तरह इस साल भी हमारे उत्सव मेले के महबूब साहब आली जनाब जो है सो हमारे हाजी साहब हमारे साथ मौजूद है हाजी साहब क्या कहेंगे इस साल जो आप बरसात के पेड़ होते पर भी आपने उत्सव मेला लगाने का यहाँ पर जो आपने ही दिखाया है देगलोर शहर के लोगों के लिए नागरिकों के लिए क्या कहेंगे और क्या नया आइटम है इसके अंदर ये साल उत्सव मेले में हर साल की तरह ये साल भी हमने अच्छे पैमाने पे मेला लगाया है और असल में इसमें नए आइटम ये जोड़ा है कि एरोप्लेन में जो टावर आता है टावर टावर झूला बहुत बड़े बड़े सिटियों में देखने को मिलता है लेकिन हमने अभी देगलुर में लगाया है ये साल नया आइटम बोल के देगलोर वासियों के लिए और बहुत सारे आइटम है और महाराजा ट्रेन बोल गए एक नया आइटम लाए क्रॉस व्हील झूला है कि नया आइटम है और बहुत सारे बच्चों के खेलने और ये साल बोले तो देगलोर में हमने बहुत अच्छे पैमाने पे मेला लगाए हैं हर साल की तरह ये साल एक नंबर एक पे मेला चल रहा है और मेला चालू हो गया थे तीन चार दिन हो गया है अभी माशाल्लाह अच्छी पब्लिक है और नए नए आइटम लाए ये बारे में और बहुत बड़ी पब्लिक खुश हो के जा रही है शहर में बारिश होने के बावजूद भी आपने जो है सो हिम्मत दिखाई है कि जो नुकसान न होने पर भी आपने जो है मेले को चालू रखा है अब नुकसान तो देखो अल्लाह के हाथ में है नुकसान हो गया फिर भी अल्लाह इसी में हमार को और बरकत देगा और हमको तो देगलोर वासियों के लिए बेगलोर के पब्लिक को खुश करने के लिए हम यहाँ डटे रहे और डट के भी अच्छे अच्छे आइटम लगा के बेगलोर के लोगों को खुश कर रहे हैं और इसमें असल में एक पानीपत का दुकान आया है उसमें बहुत सारे वेराइटी है टॉप सूट हमारे बच्चों के नाइट पैंट आदमी के नाइट पैंट एक नंबर पे और सस्ते से सस्ते दामों में हमने यहाँ दुकान लगाई लगवा है लगवाए यहाँ पर और बहुत सारे आइटम भी है खाने पीने भी के खाने पीने के आइटम भी है और बहुत अच्छे पैमाने पे पब्लिक बहुत खुश हो रही है इतने दिन मेला चला लगा अभी मेला तो देखो और एक महीना चलेगा एक महीना और चलेगा मेला शहर और ग्रामीण भागों के लोगों से क्या अपील करना चाहेंगे ग्रामीण के लोग बेगलोर के पूरे बाल बच्चे लेके हमारे मेले में आई है इंजॉय करिए आप नांदेड़ नहीं जा सकते पूना बम्बई नहीं जा सकते एक्सलवर्ट नहीं जा सकते एक्सलवर्ट ही मैंने तुम्हारे गांव में लेके आया हूँ क्या इसलिए पूरे के लोगों से और पब्लिक से मेरा निवेदन है एक बार उत्सव मेले में जरूर आई है। क्या टाइमिंग है आपकी मेले की छह बजे से रात को दस बजे तक ताकि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे जो उत्सव मेले के महबूब साहब जो हाजी साहब के नाम से जाने जाते हैं हमारे साथ बातचीत कर रहे थे शहर में जो मेला लगा हुआ है ये जो उदगी रोड पे बिरादर गैस एजेंसी के सामने है जैसा कि शाम के छः बजे से रात के दस बजे तक ये मेला है ये मेले में हर एक वाइटीज़ है छोटे बच्चों से लेके बड़े नौजवानों के लिए यहाँ पर हर एक जो ऐसा आइटम लगा हुआ है जैसे कि हर एक वराइटीज़ में और जो सो खाने पीने की चीज़ें हैं और देगलोर शहर में ये मेला लगातार अभी एक महीना चलेगा और हम आपको बता दें कि मेले के अंदर एक ऐसी खूबसूरती यहाँ पर लाई गई है जो यहाँ पर देगलोर शहर में ये अनोखी शान जो महबूब साहब का मेला है ये देगलोर शहर के अंदर बहुत ही और खूबसूरत नज़ारा है जैसा कि हम आपको लाइट व्यू लेकर करके बता रहे हैं एक लोट से मैं सैयद समी देख लो उत्सव मेला मध्य आज अपन पहू सकते लहान से चुमकली ना। का नाव पूर्वा चंद्रकांत पाटिल बर कुछ गाँव सु कस वाटत यादीमध्ये येऊन सोडलेलं छान वाटत तुला कस वाटत काय काय कशा कशामध्ये बसला चांगलं वाटतय तुला उत्सव मेल्या मध्ये एक महिना राहणार आहे एक महिन्यानंतर जस की पाहू शकता आपण देगलूर शहरामध्ये हा एक उत्सव मेला अतिशय आनंदात मॅडम काय सांगाल की आज देगलूर शहरामध्ये मोठ्या प्रमाणात उत्सव मेला आपल्या देगलूर शहरामध्ये आलेला आहे खूप छान वाटतंय मुलं पण खूप एन्जॉय करतायत पाहू शकता की मॅडम आपल्या सोबत खूप छान वाटते आणि प्रत्येकाची आहे की उत्सव मेला पाहण्यासाठी अनोखी आज गर्दी होत चाललेली आहे आणि उत्सवचा मेला आज सुरू होता चार ते पाच दिवस झालेला आहे आणि आपण पाहू शकता की देगलूर शहरातला हा जो उत्सव मेला आहे तो अतिशय चांगला उत्साह अनेक स्त्रिया मुली तसेच मुलं तसेच पुरवठा वयातले सर्व लोकांची इच्छा आहे की देगलूर उत्सव मेला वर्षात एकदा येत असतो आणि त्याला पाहण्यासाठी अनेक देगलूर शहरातले ग्रामीण भागातले अनेक जणांनी उत्सव मेला हजेरी लावलेली आहे देगलूर शहरावर मी सय्यद समीर या देवलोर उत्सव मध्ये आपण पाहू शकता की इस्त्रिया लहान मुलं यांचे आज एक अनेक व्हरायटीज मध्ये कपड्याच भव्य शोरम लावण्यात आलेला आहे ला आणि एकदम पाहू शकता की आपण दोनशे पन्नास रुपये आणि दोनशे रुपये फिक्स रेट आणि ए आर आहे एकदा सुंदर असं हे आपल्याला रेडीमेड कपड्यांचं भव्य एक दालानुरी वाटतोय आणि बघू शकता की अनेक खरेदार आपल्या खरेदी करण्यासाठी आलेला आहे या मेल्यामध्ये अनेक वस्तू अशा आहेत ज्यांना आपण पाहू शकता कि लहान मुलापासून मोठ्या माणसापर्यंत महिला पासून सगळ्यांचे इथ आज कपड्यांचं एक भव्य शोरूम एल्लोर शहरामध्ये हा पाहू शकता आपण दोनशे पन्नास दोनशे रुपये पासून एकदम स्वस्त आणि चांगल्या व्हरायटीज मध्ये आहे कपड्यांचं एक भव्य दालान आपण पाहू शकता इकडे कि हे जो आहे पब्लिक आप हमारे चैनल के जरिए पब्लिक को क्या कहना चाहिए वेलकम करेंगे क्या क्या आइटम है आपके पास बताइए आपको तो लेडीज टॉप है लेगीट है, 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 है और वेराइटी है हमारे पास बच्चों से लेके बड़ा तालाब पार्टी वेयर है, है सब आइटम हम है हमारे पास समझे ये हमारे हाजी साहब महबूब भाई की मेहरबानी है हमको इधर लेकर आए पहली बार बेंगलुरु में राजे साहब तो हर साल बेंगलोर में मेला लगाते हैं हम भी हम भी एक आए बेंगलोर में दुकान लेके जी समझे ले। ऊपर उप, वाला शायद तो इंशाल्लाह जरूर होएगा इंशाल्लाह शुक्रिया कपड्याचे मालक होते आपल्या समोर पाहू शकता की या मोठ्या संख्येने महिला आणि मुली आहेत महिला आणि मुली आहेत इथे जस की आपण पाहू शकता की आज कपड्यांचं एक भव्य दालन इथे लाग लागलेलं आहे आणि कपडे खरेदी करण्यासाठी मोठ्या प्रमाणावर आज महिला मुली आल्या आहेत चांगला आहे का कपडा कसा वाटतंय आपल्याला काय नाव वैष्णवी आता धिलो शहरामध्ये पहिल्यांदा एवढं मोठं कपड्याच हे लागलं आहे सेल सेल लागला आहे ला कसं वाटतं क्वालिटी छान आहे क्वालिटी छान आहे काय वाटते तुम्हाला क्वालिटी आहे कपड्याची तुम्ही कपडे बघत आहात बरे आहे अनेक ग्रामीण भागातून आलेले आहेत मरखेलून आले आहेत हे आणि आपण पाहू शकता मोठ्या प्रमाणावर आज कपड्यांचं एक भव्य शोरूम आमच्या चॅनेलद्वारे चॅनेलद्वारे आज देंगलूर शहरामध्ये कपड्यांचं एक महिलांसाठी मुलीसाठी एक छान मुली आहेत का कपडे या महिला पसंद आले का तुम्हाला कपड्याची काहीतरी